बिना गैस जलाए कोई मिठाई बनानी है फटाफट से, चलिए बनाते हैं। तो आपको लेना है मिक्सर जार में चीनी, कुछ ड्राई फ्रूट से लीजिए, डेसिकेटेड कोकोनट लेना है, इलायची, केसर, इसे आप पीस लीजिए पल्स मोड पे। उसके बाद इसमें आपको मिल्क पाउडर डालना है, घी डाल देना है, बिल्कुल थोड़ा सा दूध डाल के इसका एक आटा लगा लेना है। आटा जब लग जाए हाथों को वॉश करके ग्रीस कर लीजिए। उसके बाद बॉल्स बना लीजिए, मतलब लड्डू बना लीजिए। पिस्ता या किसी भी ड्राई फ्रूट से सजाइए और इन्जॉय कीजिए। इतनी जल्दी कौन सी मिठाई बन सकती है, आप मुझे ज़रूर बताना अगर आपको पता है तो।